अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल हैं आप सबके। उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फ़ज़ल से आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला मेरे बहन भाइयों को जहाँ भी रखे अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। आज मैं आपको थोड़ी सी ये बारिश दिखाने लगी हूँ। जिस कंट्री में, किर्गिस्तान कंट्री में मैं रहती हूँ, तो मॉर्निंग टाइम हम लोग एयरपोर्ट जा रहे थे तो आधे रास्ते बारिश थी, आधे रास्ते बारिश नहीं थी। जब हम एयरपोर्ट तक पहुँचे तो ये ऐसे फुल बारिश हो गई थी। ये देखें, आपको नज़र आ ही रही होगी, बहुत तेज़ बारिश हो गई थी और ठंड भी बहुत हो गई थी। ये जो किर्गिस्तान का एयरपोर्ट है बिश्केक में, मनास एयरपोर्ट, ये उसके बाहर साइड का व्यू है। तो बारिश बहुत तेज़ हो गई थी तो हमें वहाँ पे रुकना पड़ा थोड़ी देर के लिए। और आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके लाजमी बताइएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, उस वक्त के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।